नमस्कार, रसोई में तुम्हारी में आपका स्वागत है। मैं सुषमा त्यागी आज बनाने जा रही हूँ खांसी और गले के दर्द के लिए एक घरेलू नुस्खा। अगर किसी को भी खांसी या गले में दर्द हो, चाहे वो बच्चा हो चाहे बूढ़ा हो, इसे पीने से बहुत ही आराम मिलता है और आपको डॉक्टर के जाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। और अब तो घर से जाना वैसे ही बंद है। पता चला कि हम डॉक्टर के गए हैं खांसी की दवाई के लिए और हमें लग गई है कोई और बीमारी, तो अच्छा है हम घर पे ही इससे अपना इलाज करें। आप इसे दिन में 2-3 बार पिएंगे तो आपको 100% आराम मिलेगा। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाल बटन को दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबा करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आपको मिले मेरी रेसिपी सबसे पहले। इसे बनाने के लिए हम एक भिगोने में 2 गिलास पानी ले लेंगे। और अगर अच्छा है आप खाना बनाने के बाद अगर तवे पर बनाएं, जब हम बिल्कुल खाना बना लेते हैं उसके बाद हम तवे पर बनाएं तो ज़्यादा अच्छा होता है। लेकिन अगर आप तवे पर नहीं बना रहे हैं तो इस तरह से एक भिगोने में 2 गिलास पानी ले लीजिएगा। और ये अमरूद के पत्ते हैं जो हमारे आसपास मिल ही जाते हैं, और जो बिल्कुल सॉफ्ट वाले पत्ते होते हैं नए वाले, वो हमें लेने हैं। 6-7 पत्ते आप ले लीजिएगा। मैंने इन्हें धो लिया है। अगर आपको मिल सके तो आप इनकी जगह पान के पत्ते भी ले सकते हैं, लेकिन इस बार लॉकडाउन की वजह से पान के पत्ते नहीं मिल रहे हैं तो हम अमरूद के पत्ते भी ले सकते हैं। ये हमारे आसपास ही मिल जाते हैं। और 6-7 हम काली मिर्ची ले लेंगे। मैंने इन्हें कूट लिया है। अगर आपके पास काली मिर्ची ना हो या बच्चों के लिए बना रहे हो तो काली मिर्ची ना डालें। 1 चम्मच आप ग्रेटेड करके अदरक डाल सकते हैं। अगर आपके पास हो तो वरना ना भी डालें। बहुत ज़रूरी है इसमें अमरूद के पत्ते। और हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच हल्दी या आधा चम्मच, 1 चम्मच हम अजवाइन डाल देंगे। ये बहुत ही जरूरी है हल्दी और अजवाइन इसके लिए। और हम डाल देंगे इसमें 1 चम्मच नमक और इसे हम पकाएंगे। जब ये एक गिलास रह जाए, 2 गिलास पानी में लगा चढ़ाया इसमें, तो 1 गिलास पानी जब रह जाएगा तो हम गैस को बंद कर देंगे। और ये देखिए मेरा काफ़ी अच्छे से ये उबल रहा है और 1 गिलास पानी इसमें रह गया है उबलते उबलते। तो हम इसे छान लेंगे एक बर्तन में और छान कर हम इसे रख लेंगे। जिसको भी खांसी हो या गले में दर्द हो, जुकाम हो, आप उसे दिन में 2-3 बार इसे दीजिएगा। रात के टाइम तो आप इसे जरूर दीजिएगा। अगर बच्चे हैं तो 2 चम्मच दे दीजिएगा हल्का सा गर्म करके। और अगर आप किसी बड़े को दे रहे हैं, खुद ले रहे हैं, तो आधा कप भी आप इसे ले सकते हैं। ये पीने में बहुत अच्छा लगता है और आपके बच्चे से बड़े आराम से पिएंगे क्योंकि ये कड़वा भी नहीं लगता है और इसमें हमारी कोई लागत भी नहीं आती है। सभी चीज़ें हमारे घर में होती हैं। आप इसे एक बार पिएंगे तो हमेशा आप इसी को बनाएंगे। आपके घर में दवाई का आना बंद हो जाएगा। मैं हमेशा यही बनाती हूँ। मेरे घर में कभी भी खांसी की दवाई नहीं आती है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं इसी तरह की नई नई वीडियो लेकर आती रहती हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में। देखने के लिए